मेरी पहली कविता है। ये भंगिमाए विषाद सारे, ये मन में उठते हिलोर कितने, ये तृण से पर्वत बने हैं कैसे, ये मेघ बनते हैं घोर कितने। ये सर्द रात्रि, ये सर्द मौसम, ये जग की निष्ठुर सी मान्यताएं, ये निशा में बजती सी पवन की सरगम, ये गहन सी होती है मन व्यथाएं। ये श्रृंग सारे किस घड़ी से किसकी राह निहारते हैं, ये खोजते हैं मीत अपना, ये क्या विचार विचारते हैं। कभी तो इनकी उस गगन की तारिकाओं से वार्ता है, वक्ष भीतर से सोम धारा कभी ये अविरल निकालता है। ये हर व्यथा को भस्म करने की कला स्वयं में लिए हुए है, ये हर व्यथा को भस्म करने की कला स्वयं में लिए हुए है। ये हर कथा को रस्म करने की कला स्वयं में लिए हुए है। ये अक्षरों को गीत करने की कला स्वयं में लिए हुए है। ये गीत गीत को प्रीत करने की कला स्वयं में लिए हुए है। ये कलाएं आदि शक्ति रूपक, ये कलाएं भक्ति का रूप भर हैं। ये कलाएं जीवन का स्रोत निश्चल, ये प्रगाढ़ सी अनुरक्ति भर हैं। ये दिव्य मनुजों के सुकंठ से वाणी बनकर फूटती है, यही हर कण से प्रतिक्षण अमृता बन छूटती है। ये दिव्य वायु हर अधम को श्रेष्ठता की उपाधि दे दे, ये दिव्य वायु हर अधम को श्रेष्ठता की उपाधि दे दे। ये थान मानो पशुओं को भी ऋषि तुल्य समाधि दे दे। धन्य है यह धाम निर्मल, धन्य है इसके निवासी, यहाँ कान्हा के पग पड़े हैं, यही मानो है ब्रिज 84। मेरी दूसरी कविता जो है वो है सूत्र प्रेम का रक्षण का है, पांचाली का अमर चीर है। वासुदेव की प्रबल कृपा है, करुणा का यह नयन नीर है। लक्ष्मी की यह सुधा निधि है, राजा बलि का भक्ति बोध है। मैत्रेयी सा बुद्धि रूप भी और शिवम का शक्ति शोध है। नीलम वर्ण राम सरीखा, वैदेही सा भद्र भाव है। यही साक्षी सरस राग का, मनुज हृदय का स्नेह स्त्राव है। सदा यशस्विनी हो हर भगिनी, बने प्रेरणा मानवता हित। द्वेष क्लेश खंडित हो जाएं, रहे मात्र अनुराग अमिट। मेरी तीसरी कविता है। तृण समान ये सारे रस हैं, कौन स्रोत से ये उद्धृत हैं। तेरी भाव भंगिमा द्वारा क्षण भर जीवन आज तरे, धरती पर आ जाओ हरे। आओ आओ तुम्हें पुकार रही है मानव की काली छाया। प्रतिपल उद्भासित होती है कलि की मदमोहित माया। मानव अपना कपट डुबोए महारास की तरी तले। धरती पर आ जाओ हरे। आओ आओ भुवन के भीषण युद्धों का कर दो मर्दन। मानव मन के चंदन वन में भोग भुजंग के मस्तक चढ़कर झंकृत कर दो नूतन नर्तन। सृष्टि सदन के भीतर अब तो कोई नवीन बयार चले। धरती पर आ जाओ हरे। मेरी चौथी कविता है। तमाम उलझनों के दुर्गम पहाड़ों के पार कोई वादी मिलेगी, मिलेगी कोई जलधार। कोई ऐसी जगह जहाँ
सुलझी हुई बातों की भरमार हो, कोई ऐसी वादी जहाँ निश्चल मनोभावों से निकलने वाला माधुर्य ही जगत का सुवासित सार हो। ऐसे दृश्य जिनके प्रथम दृष्टिपात द्वारा ही बुद्धि में उपस्थित शंकाओं का निराकरण हो चले, ऐसे विहंग जिन्हें निहार निहार हृदय की कलुषित कामनाएं भी उनकी भंगिमाओं में खो चले। बीज कुछ इस प्रकार अंकुरित हो जैसे माँ के उदर में अंकुरित होता है भ्रूण। आकार ले वह इस तरह जैसे मस्तिष्क में आकार लेता है एक विचार रूपी प्रसून। प्रस्फुटित हो इस तरह जैसे समस्त वैमनस्य के मध्य भी पवित्र भावना की संज्ञा सवारती है मन की सरिता। विकसित हो ऐसे जैसे नाना प्रकार की विषमताओं के संग भी कर्म में अनवरत निरत रहती है कोई सुस्मिता। एवं स्थापित हो इस तरह जैसे सृष्टि की गहनता में भी स्थापित हो जाती है महाकवि की कुशलतम कविता। मेरी 5वीं कविता है, क्यों दूर किया था खुद से, क्यों दूर किया था खुद से। वे सारी घनघोर सी रातें, उनमें मन की शोर सी बातें, कैसे सहती यादों के कांटे पय चूर किया था मुझसे, क्यों दूर किया था खुद से। अखियों का तो काम बरसना, तन का भी है काम तरसना, रोम रोम का काम सरसना, सब शूल किया था मुझ में, क्यों दूर किया था खुद से। जब से दूर गए हो प्रीतम, प्रबल भोर भी लगती है तम, दिशा दिशा बस प्रियतम प्रियतम पुकार रही है मुझसे, क्यों दूर किया था खुद से। प्रीति की रीति भी सरल नहीं है, जगत को तो ये गरल रही है, सत्य भाष्य बस अमर यही है, नित्य प्रेम परिपूर्ण है तुमसे, क्यों दूर किया था खुद से। मेरी अगली कविता है, नहीं हो सका तुमसे दूर, नहीं हो सका तुमसे दूर, प्रेम के पाश में बांधा ही ऐसा कि सागर के भीतर का ज्वार भी क्षार बने, क्षार भी ऐसा मथा जैसे मानो कि ज्वार सम स्थिति भी शीतल सा हार बने। खीर को नीर व नीर को खीर बनाने की क्षमता वाली मोहिनी मयूर, नहीं हो सका तुमसे दूर। कैसे भी संकटों के क्रूर कंटकों पर भी हृदय में अविरल सा तेरा ही भान रहे, मान सम्मान अपमान की हवाओं में भी तेरी मृदु छवि देख देख अभिमान रहे। बीज ऐसा बो डाला मन की ही माटी में, छल छिद्र छाया हुई पल भर में चूर, नहीं हो सका तुमसे दूर। चाहे जैसी देह की गति या मति होवे, अंग अंग का भी रंग फीका पड़ जाए जी, अश्रुधार चक्षुपार होते ही उसी क्षण बिंदु बिंदु सिंधु सरीखा बन जाए जी। अभद्र को भद्र बनाकर तुमने आदित्य को भी आभा से कर दिया पूर, नहीं हो सका तुमसे दूर।